जब एक नर मोर अपनी शानदार पूंछ फैलाकर मोरनी को आकर्षित कर रहा था, तभी वैज्ञानिकों ने उसकी पूंछ पर बने आंख जैसे एक आई स्पॉट को हटा दिया। हैरानी की बात यह है कि मोरनी अक्सर नर मोर को उसकी पूंछ पर बने इन आंख जैसे पैटर्न की संख्या और उनकी परफेक्ट समरूपता देखकर चुनती है। इसे साबित करने के लिए वैज्ञानिकों ने एक ऐसे नर मोर को चुना जिसकी पूंछ पर कोई भी आई स्पॉट नहीं था। फिर उसकी पूंछ पर बिल्कुल असली जैसे पूरी तरह सममित कृत्रिम आई स्पॉट्स बना दिए। नतीजा देखकर सभी हैरान रह गए। कुछ ही मिनटों में कई मोरनियां उसी मोर के आसपास इकट्ठा हो गई। यानी कभी-कभी सिर्फ सही पैटर्न ही किसी को सबसे ज्यादा आकर्षक बना देता है।